कंप्रेशन बहुत ज़्यादा है इसलिए ज़्यादा फील होगा। बस ढीला छोड़ दीजिए। तो दोनों सेम क्लास में बस ढीला छोड़िए। देखिए प्रेशर ज़्यादा लगे तो टोक देना। तो साथ में पढ़ते हो क्यों क्यों कहाँ लगी वो तो बच्चे क्यों बता रही थी? बिल्कुल ढीला छोड़िए। बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए। सेम मेथड, गर्दन पे जबरदस्ती और ज़्यादा तेज लगे